Hello everyone, I'm Bhavna Saxena from Lial Public School. Today, we are going to explain the work of chapter number 11, Science. First question is dictation words. Number one, temperature. T-E-M-P-E-R-A-T-U-R-E, temperature. Number two, thermometer. T-H-E-R-M-O-M-E-T-E-R. Number three, capacity. C-A-P-A-C-I-T-Y. Number four, container. C-O-N-T-A-I-N-E-R. Number five, balance. B-A-L-A-N-C-E. Number six, quantity. Q-U-A-N-T-I-T-Y. Number seven, standard. S-T-A-N-D-A-R-D. Number eight, minutes. M-I-N-U-T-E-S. Number nine, seconds. S-E-C-O-N-D-S. Number 10, mass. M-A-S-S. Now, question number 2. Fill in the blanks. Number 1. A milkman measures the milk in. Capacity. Answer is capacity. Number 2. Meter is written as. Meter, jo short form mein hum likhte hain, toh kaise likhte hain? Is small m. Number 3. A fruit seller uses a balance to measure the dash of fruits. फ्रूट सेलर जो होता है वो जब फ्रूट मेजर करता है वो किस उसमें करता है मास. नंबर फोर, अ मेजरिंग सिलेंडर इज यूज्ड टू मेजर द अमाउंट ऑफ डैश. मेजरिंग सिलेंडर जो है लिक्विड्स. आंसर इज लिक्विड्स. नंबर फाइव, टाइम इज मेजर्ड इन. टाइम किस में मेजर करते हैं हम? आवर्स. Next question, question number 3. Question number 3 is write true and false. Statements diye gaye hain humko aur hame answer unke batane hain ki statement true hai ya false hai. Number 1, length of an object tells how heavy or light the object is. Length jo hai wo ye batati hai ki kaun sa object heavy hai ya light hai. No, this false. Number 2, earlier people used their body parts to measure length of different parts. बहुत time पहले जो लोग थे वो क्या अपने body parts को length को measure करने के लिए use करते थे? Yes, it is true. Number 3, meter is the standard unit for measuring mass. No, it is false. Number 4, heavy objects are measured in kg. Heavy objects जो होते हैं जब हम उन्हें मेजर करते हैं तो उनका यूनिट होता है केजी. यस इट इज ट्रू. नंबर 5, मिल्क एंड पेट्रोल आर मेजर्ड इन लीटर. यस इट इज ट्रू. मिल्क एंड पेट्रोल जो होते हैं वो लिक्विड होते हैं इसलिए उन्हें लीटर यूनिट में मेजर किया जाता है. नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 4. टिक द करेक्ट आंसर. एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं, हमें ऑप्शंस दिए गए हैं और हमें राइट आंसर को टिक करना है. नंबर 1, the standard unit for measuring length is, answer is meter. Number 2, a weighing balance is used to measure. Kis mein use karte hain? Mass. Number 3, 1000 milliliter make. 1000 milliliter jo hote hain, wo kya banate hain? 1 liter. Number 4, 1 hour has. 1 hour mein kitne minutes ya seconds hote hain? 60 minutes hote hain. Number 5, a ruler is used to measure. Ruler hum kya measure karne ke liye use karte hain? Length. Next question, number 5, match the following. अब इसमें हमको question जो दिए गए हैं उसके साथ हमें 3-3 total दिए गए हैं, means हर number के 2 options हैं. Okay, तो हमें उनको match करना है. First है हमारा hours. Hours हमारा किससे match कर रहा है? Hours match कर रहा है D, means time से. और किससे match कर रहा है? Number 4, means minutes. यदि हम टाइम को लेंगे तो क्या बनेगा? आवर्स एंड मिनट्स. नंबर 3 जो इसमें दिया हुआ है वो है मिली लीटर. मिली लीटर किस में मैच कर रहा है? मिली लीटर मैच कर रहा है हमारा सी एंड 8, मींस कैपेसिटी एंड लीटर. नेक्स्ट है हमारा किलोग्राम. किलोग्राम किस से मैच कर रहा है हमारा? ग्राम से मैच कर रहा है और वो मैच कर रहा है हमारा 5 नंबर से. 5 नंबर मींस हमारा है ग्राम और हमारा उसके साथ है बी. बी ऑप्शन है हमारा है मास. ओके, अब नेक्स्ट है हमारा
नंबर सेवन, नंबर सेवन दिया हुआ है सेंटीमीटर। सेंटीमीटर किससे मैच कर रहा है? सेंटीमीटर मैच कर रहा है नंबर सिक्स से, मीन्स मीटर से, और वो मैच कर रहा है लेंथ से। ओके, तो अब जब हमारा इस तरीके से हमें सारे लिख लेंगे, और उसके बाद यदि आप लाइंस नहीं इसमें ड्रॉ करना चाहते तो हम इसको इस तरीके से आंसर मेंशन कर सकते हैं। ओके, यस। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर सिक्स। गिव आंसर इन वन वर्ड। नंबर वन, विच डिवाइस इज यूज टू मेजर टेम्परेचर। टेम्परेचर को मेजर करने के लिए कौन सी डिवाइस यूज की जाती है? थर्मोमीटर। नंबर टू, What is the unit used for measuring the length of smaller object? Smaller object जो होता है उसको मेजर करने के लिए हम लेंथ में कौन सी यूनिट यूज करते हैं? सेंटीमीटर। नंबर थ्री, What is the normal body temperature of our body in degree Celsius? सेल्सियस में पूछा है तो आंसर हमारा होगा 37 डिग्री सेल्सियस। नंबर फोर, Which instrument is used by a Grosser and Goldsmith for measuring mass of object? जब हम मास को मेजर करते हैं तो कौन सा यूनिट यूज करते हैं? किलोग्राम। किलोग्राम हमने इसमें लिया क्योंकि ग्रोसर एंड गोल्ड स्मिथ क्वेश्चन में है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज नेम देम। क्वेश्चन नंबर सेवन, नेम देम। स्मॉल अमाउंट्स ऑफ लिक्विड्स आर मेजर्ड इन। यदि लिक्विड में स्मॉल अमाउंट होगी तो कौन सा यूनिट होगा? मिलीलीटर। क्वेश्चन नंबर टू, हाउ मेनी मिनट्स आर देयर इन वन आवर। वन आवर में कितने मिनट्स होते हैं? 60 मिनट्स। नंबर थ्री, विच डिवाइस इज यूज्ड टू चेक टाइम। हम टाइम चेक करने के लिए कौन सा डिवाइस यूज करते हैं? क्लॉक। नंबर फोर, सेंटीमीटर इज रिटन एज। सेंटीमीटर को जब हम लिखते हैं तो हम कैसे लिखते हैं? सी एम। नेक्स्ट इज नेम द फॉलोइंग। क्वेश्चन नंबर एट, नेम द फॉलोइंग। टू थिंग्स यूज टू मेजर लेंथ। कोई सी भी टू थिंग्स लिखनी है जिससे हम लेंथ को मेजर करते हैं, रूलर एंड मेजरिंग टेप। नंबर टू, टू थिंग्स विच आर मेजर्ड इन लीटर। ऐसे टू थिंग्स के नेम लिखने हैं जो लीटर यूनिट में मेजर होती हैं, मिल्क एंड पेट्रोल। नेक्स्ट इज नंबर थ्री, टाइम इज मेजर्ड इन आवर्स, मिनट्स एंड सेकेंड्स। नंबर फोर, टू थिंग्स हुज मास इज मेजर्ड इन किलोग्राम। किलोग्राम में हमें मेजर करते हैं फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन इज डिफाइन। क्वेश्चन नंबर नाइन, डिफाइन। थर्मोमीटर, डेफिनेशन ऑफ थर्मोमीटर, एन इंस्ट्रूमेंट यूज्ड टू मेजर टेम्परेचर इज कॉल्ड थर्मोमीटर। जो इंस्ट्रूमेंट हम टेम्परेचर मेजर करने के लिए यूज करते हैं उसे हम कहते हैं थर्मोमीटर। नंबर टू, मेजरमेंट, द प्रोसेस ऑफ फाइंडिंग आउट साइज और अमाउंट ऑफ समथिंग। वो प्रोसेस जिससे हम फाइंड आउट करते हैं साइज एंड अमाउंट के बारे में। नेक्स्ट इज डिफरेंस बिटवीन। डिफरेंस बिटवीन मीटर एंड लीटर। मीटर, इट इज यूज टू मेजर लेंथ। मीटर कब यूज करते हैं हम यूनिट? जब हमें लेंथ मेजर करनी हो। और लीटर, इट इज मेजर यूज टू मेजर कैपेसिटी। और लीटर हम यूज करते हैं कैपेसिटी के लिए। नंबर टू, इनका सेकेंड डिफरेंस है, थिंग्स लाइक साड़ी, रिबन, रोप आर मेजर इन मीटर, एंड लिक्विड्स आर लाइक मिल्क, ऑयल, वाटर आर मेजर्ड इन लीटर। मीन्स लेंथ एंड हम लिक्विड जो होता है उसमें हम ये मीटर एंड लीटर को यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। नंबर वन, व्हाट इज यूनिट। यूनिट क्या है? अ फिक्स्ड क्वांटिटी यूज्ड एज अ स्टैंडर्ड ऑफ मेजरमेंट इज कॉल्ड अ यूनिट। हम जब किसी भी चीज का मेजरमेंट करते हैं तो उसकी एक फिक्स क्वांटिटी होती है, उसे हम कहते हैं यूनिट। क्वेश्चन नंबर टू, व्हाट इज यूज्ड टू मेजर टाइम। टाइम मेजर करने के लिए हम क्या यूज करते हैं? क्लॉक्स और वॉचेस आर यूज्ड टू मेजर टाइम। नंबर थ्री, राइट नेम्स ऑफ द यूनिट्स यूज्ड फॉर मेजरिंग मास। मास यूज करने के लिए कौन कौन से यूनिट यूज करते हैं? किलोग्राम एंड ग्राम आर द यूनिट्स यूज्ड फॉर मेजरिंग मास। नंबर फोर, व्हाट इज द स्टैंडर्ड यूनिट ऑफ लेंथ। लेंथ की स्टैंडर्ड यूनिट क्या है? मीटर। मीटर इज द स्टैंडर्ड यूनिट ऑफ लेंथ। नंबर फाइव, What is capacity? Which unit is used to measure capacity? Capacity क्या है और उसको हम कौन सा यूनिट यूज करते हैं उसको मेजर करने के लिए? कैपेसिटी इज अमाउंट ऑफ लिक्विड कंटेनर कैन होल्ड। कैपेसिटी क्या है? जो एक कंटेनर जिस अमाउंट को होल्ड करके रखता है वो होती है कैपेसिटी। लीटर एंड मिलीलीटर आर द यूनिट्स यूज टू मेजर कैपेसिटी। नंबर सिक्स, हाउ वॉज द लेंथ मेजर्ड इन अर्लियर डेज।
बहुत पहले के टाइम में लेंथ को कैसे मेजर करते थे? इन अर्लियर डेज पीपल यूज देयर बॉडी पार्ट्स टू मेजर लेंथ ऑफ डिफरेंट ऑब्जेक्ट. बहुत टाइम पहले लोग अपने बॉडी पार्ट्स को यूज करते थे लेंथ को मेजर करने के लिए. ओके स्टूडेंट्स, आई होप यू अंडरस्टूड दिस चैप्टर. नाउ डू नीट एंड क्लीन वर्क. ओके.